दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि बेस्ट ऐप टू डाउनलोड बेस्ट वॉलपेपर्स एंड मेनी मोर। सो लेट्स बिगिन। सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपसे कि आप फटाक से कौन सा ऐप डाउनलोड करना चाहते हैं जिससे कि वॉलपेपर का रिंगटोन हो। तो आज वही मैं आपको बताने वाला हूँ। उसका नाम है, तो कैसा नाम है मैं आपको प्ले स्टोर पर चल के बता देता हूँ। आपको प्ले स्टोर जाए, सर्चिंग जाए और करके ZEDE और सर्च करना। उसके बाद लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिए। एक अच्छा है बिल्कुल 100 मिलियन तो डाउनलोड है, 4.6 रेटिंग है, काफ़ी अच्छा है, बढ़िया है, कोई चिंता वाली बात नहीं है, बहुत प्यारा है। चलिए मैं आपको दिखा दिया ये कैसे करते हैं, इनको जगह बोलते हैं करते कभी कभी इंटर्न करते। चलिए दिखा देता हूँ मैं आपको। जेट्स में जाइए आप, उसके बाद आप जाइए वीडियो में टाइम लेता है उसके बाद मैं आपको चलिए वॉल पर दिखा दूँ। फर्स्ट टाइम में थोड़ा टाइम लगा लेकिन मैंने बताइए बिल्कुल मैं कुछ नहीं कर पाई वॉल पर बताते हैं रेड वाला। उसके बाद मैं इंटर्न निकालता हूँ आपको इंटर्न में देख लीजिए ऐसा डिस्प्ले में कैसे इंटर्न से जैसा आप इसको बटन दबाइए तो यहाँ पर आप छोटा इंटर्न पर क्लिक कर दीजिए। आपका इंटर्न सेट हो जाएगा वो भी जल्दी। तो आपको नेट पर निर्भर करता है, मेरी हो गई देखते और इंटर्न काफ़ी रहती है इसमें, कोई चिंता वाली बात नहीं। बहुत ही इंटर्न आप डिस्कवर भी कर सकते हैं इसमें जो आपको चाहिए। कोई भी टॉपिक हो जाए, वो कॉमेडी का हो जाए, सीएस का हो जाए। तो मैं आपको यही बताना चाहता था इस वीडियो में। बेस्ट ऐप है ये इंटर्न फॉरवर्ड और बहुत चीज़ें कर सकते हैं। नोटिफिकेशन इंटर्न के बाद गेम्स बीच में आते हैं, फिर साइन इन कर लो तो उसमें अर्न भी मनी होता है बहुत से। तो आज की वीडियो में